हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ज्योतिका द यूट्यूबर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक होम रेमेडी लेकर आई हूँ जो सर्दी, खांसी, टॉन्सिल्स, गले में खारिश आदि की वजह से रहने वाली शरीर में जकड़न, हल्के बुखार आदि समस्याओं में ये रेमेडी फ़ायदा करेगी। आप ये रेमेडी मरीज़ को 2-3 दिनों तक अगर सुबह शाम पिलाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गैस ऑन करके एक पैन चढ़ाएंगे और उसमें हम लगभग 2 कप के करीब पानी मिलाएंगे। जब पानी हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें बाकी की सामग्रियां ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें 10-12 पत्ते तुलसी के डालेंगे। तुलसी के पत्तों को मैंने यहाँ पर वॉश कर लिया है। तुलसी एंटीऑक्सीडेंट होती है और सर्दी खांसी ज़ुकाम में काफ़ी फ़ायदा पहुंचाती है। इसके बाद हम इसमें मिलाएंगे 2 दाने लौंग के। लौंग भी सर्दी खांसी में काफ़ी फ़ायदा करती है। इसके बाद फ्रेंड्स, हम यहाँ पर आधा चम्मच अदरक का रस मिलाएंगे। अगर आपके पास अदरक का रस नहीं है तो आप सौंठ पाउडर या ड्राई जिंजर जिसे कहते हैं वो आधा चम्मच इसमें मिला सकते हैं। इसके बाद हम इसमें 1/4 चम्मच सेंधा नमक मिलाएंगे। इन सब सारी सामग्रियों को इसमें अच्छे से खौलाने के बाद जब पानी आधा बच जाए तब हम गैस बंद करके इसको छान लेंगे और पानी के ठंडे होने का वेट करेंगे। जब पानी ठंडा हो जाए तब हम इसमें 2 चम्मच शहद मिलाएंगे। अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप मिश्री का पाउडर भी 2 चम्मच मिला सकते हैं। जो खड़ी मिश्री आती है वो इसमें आप मिला के इसे सुबह शाम मरीज़ को पिलाइए। इससे इसको काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा। आपको ये रेमेडी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाय।